ओ माय गॉड। तो अभी हेलो दोस्तों, नमस्ते, राम राम जी, सभी को वेलकम इस चैनल पे। और गाइस आज जो है कोई नॉर्मल व्लॉग होने वाला नहीं है इस चैनल पे। तो आज हम लोग क्या करेंगे, एक हॉन्टेड व्लॉग जो है वो शूट करेंगे। यहाँ पे आप लोग मेरे पीछे एक जिम देख सकते हो जो कि अबेंडेंट पड़ी हुई है। यहाँ पे अभी कोई भी प्रकार की एक जिम नहीं है, पहले चालू होने वाली थी एक जिम। एक सरकारी जगह है, सरकारी लोकेशन है। तो यहाँ पे माना जाता है कि यहाँ पे रात को जो लोगों को काफ़ी सारी आवाज़ें आती है। यहाँ पे एक बार जिम की किट भी इसके अंदर मंगवाई गई थी जो कि अभी नहीं है, पूरी तरीके से जिम खाली है। तो इसके अंदर चलते और यहाँ पे दिखाते कि कोई एक्टिविटी होती है या फिर नहीं होती। साइड का जो एरिया है वो भी हम लोग विजिट करेंगे और देखते हैं कि होती है कुछ एक्टिविटी हमें देखने को मिलती है या फिर नहीं मिलती। तो इसके अंदर चलते सबसे पहले और इसका हाल दिखाते किस प्रकार की है जो जिम है वो कैसी है। ठीक है, तो चलते हैं अंदर। तो भाई लोग यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि ये एक जिम है। यहाँ के 3 दरवाजे, एक वो रहा, ये के वाला और एक के वाला। तो बीच वाले गेट से अपन लोग एंट्री करते हैं इसके अंदर और फिर देखते हैं कि क्या होता है अंदर, क्या नहीं होता। ठीक है, तो आ जाओ मेरे पीछे पीछे, वायर उठा लो, यहाँ से आ जाओ। तो ये इसका दरवाज़ा कुछ इस प्रकार से और अंदर आ जाओ। एक बार आप लोग इसकी लोकेशन दिखा दो कि यहाँ पे कचरा वगैरह सब कुछ फैला हुआ है। इधर भी आप लोग दिखा सकते हो। तो इसकी लोकेशन कुछ इस प्रकार से है। आप लोग थोड़ा आगे आइए, मैं आप लोगों को दिखाता हूँ काफ़ी सारी चीज़ें। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि ये जो जिम है, यहाँ के दरवाजे भी लोगों ने तोड़ रखे और यहाँ पे रात को आवाज़ आती है। ये बात तो सही है क्योंकि मेरे पास में घर है और यहाँ पे मुझे भी कई बार यहाँ से लोगों की आवाज़ें सुनाई देने को मिली। और यहाँ पे खिड़की वगैरह जो थोड़ी है, यहाँ पे देख सकते हो खिड़की वगैरह सारी की सारी टूटी हुई है। यहाँ पे खिड़की वगैरह आप लोग देख सकते हो कि सारी की सारी टूटी हुई है। और इधर भी दिखा सकते हो जितनी भी खिड़कियाँ है सभी की सभी टूटी हुई है। और यहाँ पे कचरा भी बहुत है और माना जाता है कि यहाँ पे 2 नंबर के काम भी होते हैं। तो ये एक सरकारी जिम है जो कि यहाँ पे पहले एक बार सामान गिराया हुआ था। तो यहाँ पे हुआ क्या कि 3-4 बार एक घटना देखने को मिली कि जो सामान अपन लोग जहाँ पे रखते हैं वो सामान वहाँ पे नहीं मिलता था। ठीक है, तो 3-4 बार यहाँ पे आवाज़ें भी आई, कुछ पैरानॉर्मल एक्टिविटीज़ भी यहाँ पे देखने को मिली। तो उसके बाद में से ना यहाँ का जितना भी सामान है वो दूसरी जिम में शिफ्ट कर दिया गया। और अभी ना ये जो जिम है वो अबेंडेंड है और इसके अंदर से रात को 12 बजे से लेकर 3 बजे तक कुछ ना कुछ एक्टिविटी देखने को मिलती है, जैसे कि हमें पता है। लेकिन हम लोग 12 बजे से 3 बजे तक नहीं आ सकते। तो अभी ना 10 या 10:30 का टाइम हो रखा है और अभी अपन लोग आए तो अगर देखते हैं कि कोई एक्टिविटी अगर देखने को मिलती है तो आप लोगों को रिकॉर्ड करके दिखाते हैं और आसपास का एरिया भी आप लोगों को विजिट करवाता हूँ। तो सबसे पहले इसका एक बार व्यू ले लो, सारा का सारा कुछ इस प्रकार का इसका व्यू देखने को मिलता है। जो कि खिड़कियाँ वगैरह जो कि सारी की सारी टूटी हुई है। ऊपर भी दिखा सकते हो, ऊपर टेने लगी हुई है जो कि लोकी है। और आगे आ सकते हो। और यहाँ पे कचरा जो है वो बहुत ज़्यादा फैला कर रखा है लोगों ने। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि काफ़ी सारी खिड़कियाँ, जो खिड़की पूरी की पूरी स्टेशी हो रखी है खिड़की की और टूटी हुई है पूरी की पूरी खिड़की। और अभी तक तो हमें कोई भी एक्टिविटी देखने को नहीं मिली। यहाँ पे मैं हूँ और एक कैमरा पकड़ रखा हुआ हिमांशु भाई है और टॉर्च है हमारे पास। तो अभी साइड का अपन लोग व्यू दिखाते हैं आप लोगों को। तो चलिए बाहर चलते हैं, यहाँ से इस वाले गेट से बाहर चलते हैं। आ जाओ। तो दिन के टाइम पे 10 साढ़े 10 बजे तो यहाँ पे इतना कुछ होता नहीं। और रात के 12 बजे से लेकर 3 बजे तक हर एक्टिविटी जो है, पैरानॉर्मल एक्टिविटी जो है जहाँ तक कि मानी जाती है 12 से 3 बजे तक देखने को मिलती है। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि इस तरीके की लोकेशन है। पीछे खेत है जो कि एक सरसों का है। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कुछ इस प्रकार की ये जिम है वो नज़र आती है। और आगे यहाँ से अगर अपन लोग देखेंगे, यहाँ से आगे तक जो है वो अबेंडेंट पड़ा हुआ है, खेत खाली है। और इधर आ सकते हो आप लोग। इसका सामने का जो लोकेशन है वो कुछ इस प्रकार को देखने को मिलती है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि बाहर से कुछ इस प्रकार के देखने को मिलती है और अंदर से अभी तक कोई भी एक्टिविटी हमें देखने को नहीं मिली। और इधर का भी अपन लोग एरिया दिखा देते हैं आप लोगों को।
तो यहाँ से आगे का एरिया दिखा दूँ इन लोगों को। तो यहाँ से आप लोग एरिया देख सकते हो कि सारा का सारा जो एरिया है वो कुछ इस प्रकार का देखने को मिलता है। एक बार अंदर लेके चलो फिर से इसको। तो यहाँ पे अंदर आ सकते हो आप लोग। 1 मिनट वायर उठा लो कैमरे की। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि अंदर का कुछ इस प्रकार का नज़ारा है जो कि देखने को मिला। ओह माय गॉड, तो अभी एक एक्टिविटी देखने को मिली। यहाँ पे आवाज़ आई थी इस प्रकार से, जब अपन लोग कैमरा वहाँ से लेकर आ रहे थे अंदर, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि आवाज़ देखने को मिली यहाँ पे। और अभी जो है खिड़की भी पहले इस प्रकार से मूव थी और ये से हो गई। तो एक्टिविटी जो है अभी से शुरू होने लग गई और अबेंडेंट पूरी की पूरी पड़ी हुई है। अगर हमें कभी मौका मिलेगा तो 12 बजे से लेकर 3 बजे तक यहाँ पे टाइम स्पेंड करेंगे और फिर आप लोगों को दिखाएंगे कि क्या क्या एक्टिविटी होने लगी। तो यहाँ पे एक एक्टिविटी जो कि अभी रिकॉर्ड हुई थी, हम आने से पहले ही इसके अंदर आवाज़ आई और मेरी बोलने की हिम्मत बिल्कुल भी नहीं है, मेरा गला सूखा जा रहा है। तो इस वीडियो को यहाँ पे एंड करते हैं और नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों को कुछ और नया मज़ेदार दिखाने की कोशिश करेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।